We are doing chapter Nationalism in India. Yesterday you have read till Simon Commission. So if you are having any problem till Simon Commission, for example, how First World War, I'm going to repeat all the topics again. How First World War created feelings of nationalism among Indians. Then Satyagraha movement of Mahatma Gandhi, Satyagraha rounds, then आपने किया उसके बाद रॉलेट एक्ट फिर रॉलेट सत्याग्रह, कैसे गांधी जी ने हड़ताल डिक्लेयर की थी मूल ऑफ इंडिया, देन जलियांवाला बाग इंसिडेंट, देन कॉल गांधी जी कॉल्ड बैक सत्याग्रह मूवमेंट एंड लॉन्च्ड नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट एंड नॉन कोऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट बाय ज्वाइनिंग हैंड्स विद मुस्लिम्स अली ब्रदर्स. Then you have read about programs of non-cooperation Khilafat movement. Then how this movement joined by people of different social groups. For example, you have read about movement in towns, movement in plantation areas, movement in countryside, movement in tribal areas. Then you have read about called back of the non-cooperation movement with Chori Chora incident. Then Swaraj Party. Formed by C.R. Das and Motilal Nehru. क्यों बनी थी ये पार्टी? Yesterday you have read. Then Simon Commission. Simon Commission भी मैंने कल करवा दिया था in detail. तो after Simon Commission, as Simon Commission failed, तो Lord Irwin ने क्या declare किया था? You have read all dominion status for India. And साथ में first round table conference declared that four changes, for what changes Simon came to India, British could introduce those changes in first round table conference that would be held in London, and Lord Irwin asked Congress to attend the first round table conference. So itna humne kal pad liya tha. Uske baad Congress ne apna ek session rakha, kahan pe? Lahore mein. There was session of Congress at Lahore in December 1929. This session was held under the leadership of Pandit Jawaharlal Nehru. It had four provisions. You have to learn the four provisions. For the first time, Congress demanded Puran Swaraj, means complete independence. Yahan pe unhone mangi complete independence, Puran Swaraj. Ab first time Congress ne mangi thi yahan pe. Next, Pandit Nehru pledged that 26 January 1930 would be celebrated as Independence Day in the whole of India. Third provision, the Congress would boycott the first round table conference that was declared by Lord Irwin. आपको पता उसने first round table conference declare की थी, तो अभी मैंने बताया. तो यहाँ पे कांग्रेस ने डिसीजन लिया कि वो इस राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस का बाइकॉट करेंगे, वो अटेंड नहीं करेंगे. फोर्थ प्रोविजन, इफ डिमांड्स ऑफ गांधी जी वर नॉट फुलफिल्ड देन कांग्रेस वुड लॉन्च सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट अंडर द लीडरशिप ऑफ महात्मा गांधी. तो दिस इज अबाउट लाहौर सेशन. इफ इज देयर इज एनी प्रॉब्लम टिल लाहौर सेशन, देन यू कैन रेज योर हैंड्स. Tell me if you are having any problem. Now I'm going to start the next topic. Ab Gandhi ji ne 31st January 1930 Lahore session was held in December 1929. तो अब 29 December month है, तो next year 30 आएगा. तो date आपने 31st January लिखनी है, year 1930. गांधी जी रोट लेटर. गांधी जी ने एक लेटर लिखी टू लॉर्ड इरविन ऑन 31st January 1930. लिसन अगेन, गांधी जी रोट लेटर टू लॉर्ड इरविन ऑन 31st January 1930. अब इस लेटर में ही पुट फॉरवर्ड हिज 11 डिमांड्स. इन दिस लेटर गांधी जी पुट फॉरवर्ड हिज 11 डिमांड्स. Out of these, abolition of salt tax was one. इन्हीं में से salt tax को abolish करना एक demand थी. बाकी की demands ऐसी थी जैसे allow the forest dwellers to collect forest produce. तो गांधी जी ने
11 डिमांड्स रखी ऑन 31 जनवरी 1930 को. अब ही गेव एन अल्टीमेटम टू लॉर्ड इरविन दैट हिज डिमांड्स मस्ट बी फुलफिल्ड बाय 11th मार्च. उन्होंने कहा मेरी डिमांड्स 11th मार्च 1930 तक पूरी कर दो. ही गेव एन अल्टीमेटम टू लॉर्ड इरविन दैट हिज डिमांड्स शुड बी फुलफिल्ड बाय 11th मार्च 1930. लिसन अगेन. लाहौर सेशन के बाद गांधी जी रोट लेटर टू लॉर्ड इरविन. कब लिखी? 31 जनवरी 1930 को. इन दैट ही पुट फॉरवर्ड हाउ मेनी डिमांड्स? 11 डिमांड्स. तो इनमें से सिर्फ आप एक ही ध्यान में रखो कि आउट ऑफ दिस सॉल्ट टैक्स वाज एबोलिशन ऑफ सॉल्ट टैक्स वाज वन. बाकी की डिमांड्स के प्लांटेशन एरियाज में लोगों को फ्री घूमने दो, रेवेन्यू रेट्स कम करो, ऐसी वाली डिमांड्स थी. फॉरेस्ट ड्वेलर्स को फॉरेस्ट प्रोड्यूस कलेक्ट करने दो, तो चौकीदारी टैक्स मत लो. तो दीज टाइप ऑफ डिमांड्स वर देयर, नॉट गिवन इन द बुक, और ये पूछते भी नहीं है. तो गांधी जी रोट 11 डिमांड, पुट फॉरवर्ड 11 डिमांड्स एंड देन ही गेव एन अल्टीमेटम टू लॉर्ड इरविन दैट हिज डिमांड्स मस्ट बी फुलफिल्ड बाय 11th मार्च 1930. अब 11-11 इकट्ठा हो रहा है, देख लो 11 डिमांड्स 11th मार्च, आपको डेट नहीं भूलेगी. ये भी आपका गलत नहीं होगा क्योंकि 29 के बाद ईयर 30 है, डेट अब 31st. इज इट क्लियर? तो ये आपको इस वे से लर्न करने पड़ेंगे ताकि आपके ये गलत ना हो जाए. तो 11th मार्च तक का अल्टीमेटम दे दिया. अब इरविन सेड ऑल द डिमांड्स यूजलेस इररियलिस्टिक Not be fulfilled. तो आगे से इरविन ने ये जवाब दिया कि all the demands were useless, irrealistic, not to be fulfilled. अब गांधी जी ने लास्ट डेट 11th मार्च दी हुई थी, तो इरविन का रेस्पॉन्स आया कि डिमांड्स जो है वो पूरी नहीं होगी. दैट्स वाई. अब लाहौर सेशन में तो कांग्रेस ने कहा ही था कि अगर डिमांड्स पूरी नहीं हुई तो वो क्या लॉन्च करेंगे? सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट. तो अब वही मूवमेंट लॉन्च हुई. 11th मार्च तक का टाइम था. इरविन सेड ऑल द डिमांड्स यूजलेस नॉट टू बी फुलफिल्ड. दैट्स व्हाई गांधी जी लॉन्च्ड सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट ऑन 12th मार्च 1930. 12th मार्च 1930 को सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट हो गई. सिविल डिसओबीडियंस, सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट. अब इसका आपको डेट कभी नहीं भूलेगी. 11th मार्च तक का अल्टीमेटम था. 12th मार्च को सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट वाज स्टार्टेड बाय महात्मा गांधी. ईयर 1930 चल रहा है. 1930 टाइम मांगा. 1930 में ही 12th मार्च को सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट वाज लॉन्च्ड बाय महात्मा गांधी. अब उन्होंने ये मूवमेंट लॉन्च कर दी. नो इज इट क्लियर? इतना क्लियर है. लाहौर सेशन दिसंबर 1929, किसकी लीडरशिप में हुआ? पंडित नेहरू. हाउ मेनी प्रोविजंस वर देयर? 4. एंड यू हैव टू राइट, आपको लिखनी पड़ेंगी तो आपको आती है. फर्स्ट, कांग्रेस ने फर्स्ट टाइम, अब देखो फर्स्ट मैंने बोला तो फर्स्ट ही आप याद रखो. फॉर द फर्स्ट टाइम, फर्स्ट प्रोविजन, फर्स्ट वर्ड याद रखो. फॉर द फर्स्ट टाइम कांग्रेस डिमांडेड पूर्ण स्वराज, कंप्लीट इंडिपेंडेंस. पंडित नेहरू प्लेज्ड द 22nd प्रोविजन बोल रही. पंडित नेहरू प्लेज्ड द 26th जनवरी 1930 वुड बी सेलिब्रेटेड एज इंडिपेंडेंस डे इन द होल ऑफ इंडिया. थर्ड, इफ डिमांड्स ऑफ गांधी जी वर नॉट फुलफिल्ड then Congress would launch civil disobedience movement. Fourth, Congress decided to boycott the first round table conference that was declared by Lord Irwin. तो उन्होंने कहा हम उसका बाइकॉट करेंगे. तो दीज वर द फोर प्रोविजंस. अब ऑन 31st जनवरी 1930 गांधी जी रोट लेटर. किसको लिखी? लॉर्ड इरविन को. वाई टू लॉर्ड इरविन? बिकॉज ही वॉज देन द गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया.
देन गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कौन था तब? लॉर्ड इरविन। तो गांधी जी ने लेटर लिखी लॉर्ड इरविन को 31 जनवरी 1930। उस लेटर में ही पुट फॉरवर्ड 11 डिमांड्स और साथ में एक लास्ट डेट दे दी, अल्टीमेटम दे दिया दैट डिमांड्स मस्ट बी फुलफिल्ड बाय 11th मार्च 1930, अदरवाइज ही वुड लॉन्च सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। अब इरविन ने कहा ऑल द डिमांड्स यूजलेस इररियलिस्टिक नॉट टू बी फुलफिल्ड, so due to this reason that's why Gandhi ji had to launch civil disobedience movement on 12th March 1930। ab 12th March 1930 ko civil disobedience movement start hui। ab jab ye movement start hui na to in this movement there were 78 volunteers ke sath ye movement start hui with 78 volunteers। ab इसमें वुमेन मेंबर पूछते होते हैं कौन थी बिगनिंग में महात्मा गांधी के साथ, तो दैट वाज सरोजनी नायडू। सरोजनी नायडू वाज वन ऑफ द वुमेन मेंबर दैट जॉइन दिस मूवमेंट फ्रॉम द वेरी बिगनिंग। अब इसी को ही हम कहते हैं डांडी मार्च, इसी मूवमेंट को हम कहते हैं सॉल्ट मार्च। एक ही वहां था सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट सॉल्ट मार्च या फिर डांडी मार्च, कोई भी टॉपिक पेपर में आए आंसर इज सेम, सॉल्ट मार्च, डांडी मार्च, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। सिविल डिसोबीडियंस का मतलब डिसओबे ब्रिटिश रूल। इन दिस मोमेंट गांधी जी आस्क्ड इंडियंस टू डिसओबे ब्रिटिश रूल्स, ब्रिटिश रूल्स को फॉलो नहीं करना। फॉर एग्जाम्पल आपको सारी मूवमेंट्स के मीनिंग पता है, सत्याग्रह का मीनिंग फाइट फॉर ट्रूथ, देन नॉन कॉपरेशन का मीनिंग नॉट टू कॉपरेट ब्रिटिश, सिविल डिसओबीडियंस का मीनिंग डिसओबे ब्रिटिश रूल। यहाँ पे उन्होंने कहा कॉपरेट तो करने से मना ही किया था, वो तो गांधी जी ने कहा ही हुआ था कि नॉट टू कॉपरेट ब्रिटिश, बट यहाँ पे एक और चीज ऐड कर दी कि डिसओबे भी करो ब्रिटिश रूल्स को, ब्रिटिश जो भी रूल्स बनाते हैं आप फॉलो ना करो। बट बेस फिर क्या रखा? नॉन वायलेंस। गांधी जी ने हर मूवमेंट का बेस जो था दैट वाज उन्होंने रखा नॉन वायलेंस, बिकॉज वो नॉन वायलेंस में ही बिलीव करते थे। तो सिविल डिसोबीडियंस का मीनिंग है डिसओबे ब्रिटिश रूल। This movement was started by Mahatma Gandhi on 12th March 1930 क्योंकि 11th मार्च तक का तो अल्टीमेटम ही था, तो 12th मार्च जब इरविन ने रिफ्यूज किया ना डिमांड्स पूरी नहीं होनी, तो तब उन्होंने अगले ही दिन 12th मार्च 1930 को ये मूवमेंट स्टार्ट कर दी विद 78 वॉलंटियर्स। सरोजनी नायडू वॉज वन ऑफ द वुमेन मेंबर जो कि साथ में थी। तो इस मूवमेंट में वो साबरमती आश्रम से उन्होंने स्टार्ट की, दिस मूवमेंट ही स्टार्टेड फ्रॉम, गांधी जी स्टार्टेड फ्रॉम साबरमती आश्रम, ही वॉक्ड फ्रॉम साबरमती आश्रम टू डांडी कोस्ट। कहाँ जाना था? डांडी कोस्ट। साबरमती आश्रम से उन्हें कहाँ जाना था? डांडी कोस्ट। इस मूवमेंट में गांधी जी वॉक्ड फ्रॉम साबरमती आश्रम टू डांडी कोस्ट with 78 volunteers। अब distance जो था that was 240 miles। कहाँ से कहाँ तक? साबरमती आश्रम से डांडी कोस्ट का जो distance था that was 240 miles। तो गांधी जी रोज 10 miles चलते, he walked 10 miles daily and then he stopped, जहाँ पे 10 miles complete होते he stopped, took rest and delivered speeches there। जहाँ पे भी 10 miles complete होते वहाँ गांधी जी रुक जाते, took rest, rest लेते and then delivered speeches। अब women with their kids came out of their houses to listen to the speeches of Mahatma Gandhi। Women got so impressed that they walked with Gandhiji with their kids। Listen again,
सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट वाज स्टार्टेड ऑन 12th मार्च 1930 विद 78 वॉलंटियर्स. इन दिस मूवमेंट गांधी जी वॉक फ्रॉम कहां से कहां, साबरमती आश्रम टू डांडी कोस्ट. एंड डिस्टेंस कितना था, 240 miles. डेली गांधी जी वॉक्ड 10 miles. तो वेयर एवर 10 miles कंप्लीटेड ही स्टॉप्ड टू क्रेस्ट डिलीवर्ड स्पीचेस. वुमेन विद देयर किड्स came out of their houses to listen to the speeches of Mahatma Gandhi. And women got so impressed that they joined this march. Raste mein bahut se logon ne is march ko join kiya. Many people joined this march on the way. Women bhi chal padi bachchon ke saath, baki aur jo male bhi the, men bhi the. They joined this march on the way. रास्ते में लोग इसे ज्वाइन करते चले गए. अब गांधी जी रीच्ड डांडी कोस्ट ऑन 6th अप्रैल 1930. यार देखो सारा 1930 चल रहा है. तो वो डांडी कोस्ट कब पहुंचे, 6th अप्रैल 1930. आप इसे कैलकुलेट भी करोगे ना, 240 माइल्स डेली चलते थे, स्टार्ट कब किया 12th मार्च. तो अगर आप इसे कैलकुलेट भी करोगे ना, तो अपने आप 6th अप्रैल आ जाना आपका. तो ही रीच्ड डांडी कोस्ट ऑन 6th अप्रैल 1930. अब डांडी कोस्ट पहुंच गए 6th अप्रैल 1930. एंड हियर ही ब्रोक डाउन द सॉल्ट लॉ बाय बॉइलिंग सी वाटर. उन्होंने सॉल्ट लॉ को तोड़ा बाय कलेक्टिंग सॉल्ट फ्रॉम द सी, बाय बॉइलिंग सी वाटर. उन्होंने सॉल्ट कलेक्ट किया सी से. तो ब्रिटिश ने क्योंकि सॉल्ट पे टैक्स लगाया हुआ था, तो गांधी जी ने सॉल्ट खुद कलेक्ट किया सी से. इन दिस वे, क्योंकि बाय सॉल्ट सॉल्ट लॉ इंडियंस वर नॉट अलाउड टू कलेक्ट सॉल्ट फ्रॉम द सी. ब्रिटिश इंडियंस को लॉ नहीं करते थे टू कलेक्ट सॉल्ट फ्रॉम द सी. अब गांधी जी ने खुद सॉल्ट कलेक्ट किया फ्रॉम द सी. इन दिस वे ही ब्रोक डाउन द सॉल्ट लॉ. तो गांधी जी को देख के पीपल इन अदर पार्ट्स ऑफ इंडिया स्टार्टेड ब्रेकिंग लॉज मेड बाय ब्रिटिश. लोगों ने ब्रिटिश रूल्स को तोड़ा. लोगों ने जो जो ब्रिटिश के रूल्स थे ना, लोगों ने उनको, गांधी जी ने क्योंकि लीडर ने खुद रूल्स को तोड़ा, लॉ को तोड़ा, तो पीपल इन अदर पार्ट्स ऑफ इंडिया ऑल्सो ब्रोक डाउन द लॉज मेड बाय ब्रिटिश. पीपल रिफ्यूज टू पे चौकीदारी टैक्सेस. Peasants refused to pay revenue and forest dwellers, they started collecting forest produce. तो ये सब कुछ पूरे इंडिया में होना शुरू हो गया. Forest dwellers ने forest produce collect करने शुरू कर दिए. लोगों ने कहा हम चौकीदारी टैक्स नहीं देंगे. Peasants ने कहा कि हम revenue नहीं देंगे. Taxes जो भी British ने और लगाए हुए थे, लोगों ने मना किया कि they would not pay the taxes which were imposed by the British. तो ये सब कुछ डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में लोगों ने ब्रिटिश रूल्स को तोड़ा. तो ब्रिटिश स्टार्टेड अरेस्टिंग द पीपल. ब्रिटिश कौन सा चुप बैठने वाले थे, उन्होंने लोगों को अरेस्ट करना शुरू कर दिया. अब इन पेशावर, पेशावर में भी पाकिस्तान में, पेशावर में अब्दुल गफर खान ने ब्रिटिश रूल्स को तोड़ा. क्योंकि तो तब कौन सा इंडिया का ही पार्ट था पाकिस्तान भी, कौन सी डिविजन हुई थी, तो पेशावर वॉज द पार्ट ऑफ इंडिया. तो इन पेशावर अब्दुल गफर खान ही ब्रोक डाउन द ब्रिटिश लॉ. उसने ब्रिटिश रूल्स को तोड़ा. अब्दुल गफर खान इज पॉपुलरली नोन एज फ्रंटियर गांधी. वन मार्क क्वेश्चन, हु इज पॉपुलरली नोन एज फ्रंटियर गांधी, अब्दुल गफर खान. टू मार्क्स में कन्वर्ट, क्योंकि इस बार टू मार्क्स के क्वेश्चन आने हैं. तो कहां पे अब्दुल गफर खान ने ब्रिटिश रूल्स को तोड़ा, इन पेशावर. In Peshawar, Abdul Ghaffar Khan broke down the laws made by the British. He was arrested by the British. Ab, Pandit Nehru, Abdul Ghaffar Khan, they were in jail. Both were in jail with near about, आपको पता है जब डांडी कोस्ट जो 78 volunteers के साथ ये movement start की थी ना, जब ये डांडी कोस्ट पहुंचे, मैंने आपको बताया कि number of many people joined the march on the way. जब ये लोग डांडी पहुंचे थे ना 6th अप्रैल 1932, तो ये नंबर 2 लाख तक पहुंच गया था.
कहाँ 78 से स्टार्ट किया, रास्ते में इतने लोगों ने ज्वाइन किया कि नंबर रीच टू 2 लाख। अब ब्रिटिश ने जब लोगों को रेस्ट किया ना, पंडित नेहरू अब्दुल गफर खान जेल में थे, नियर अबाउट वो कहते 1 लाख पीपल वर इन जेल, इतने लोग जेलों में बंद थे, गांधी जी को दिल्ली में आने नहीं दे रहे थे, तो 1 लाख पीपल वर इन जेल। तो गांधी जी को ये सब देख के दुख हुआ कि इतने सारे लोग जेलों में बंद है, पंडित नेहरू जेल में है, अब्दुल गफर खान जेल में है। तो गांधी जी आस्क्ड लॉर्ड इरविन टू रिलीज दीज पॉलिटिकल प्रिजनर्स। ये पॉलिटिकल प्रिजनर्स थे क्योंकि इन्होंने रूल्स को तोड़ा था, इन्होंने कोई क्राइम नहीं किए थे, दीज वर द पॉलिटिकल प्रिजनर्स। तो गांधी जी आस्क्ड लॉर्ड इरविन टू रिलीज दीज पॉलिटिकल प्रिजनर्स, इन प्रिजनर्स को फ्री कर दो। अब गांधी जी और लॉर्ड इरविन में एक पैक्ट साइन हुआ जिसे कहते हैं गांधी इरविन पैक्ट, ये 2 मार्क्स में आ सकता है। इट वॉज साइंड ऑन 5 मार्च 1931। अब ईयर चेंज है, अब ईयर चेंज, क्योंकि 6 अप्रैल 1930 को तो वो डांडी पहुंचे, बीच में सारी वायलेंस वाले आ गया टाइम। अब अप्रैल के बाद मार्च तो आएगा ही नहीं, नेक्स्ट ईयर भी तो हो जाएगा ना, फिर 31 हो जाएगा, ठीक। अब गांधी इरविन पैक्ट वाज साइंड, किस किस में साइन हुआ वो तो नाम से ही क्लियर है, बिटवीन महात्मा गांधी एंड लॉर्ड इरविन ऑन 5th मार्च 1931। तो दिस पैक्ट हैड फॉलोइंग प्रोविजंस, अब मैं आपको इसकी प्रोविजंस बताता हूँ। गांधी जी ने लॉर्ड इरविन के सामने सिर्फ एक ही डिमांड रखी, टू रिलीज द पॉलिटिकल प्रिजनर्स। गांधी जी आस्क्ड लॉर्ड इरविन टू रिलीज द, टू फ्री द पॉलिटिकल प्रिजनर्स। इरविन ने 2 शर्तें रखी, उसकी कौन सी 2 प्रोविजंस थी, फर्स्ट उसने गांधी जी को कहा टू कॉल बैक, इरविन आस्क्ड गांधी जी टू कॉल बैक सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, अपनी मूवमेंट वापस लो। एंड देन ही आस्क्ड गांधी जी, सेकेंड उसकी प्रोविजन थी टू अटेंड द सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस। यू नो इट वेरी वेल कि कांग्रेस ने फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस का बाइकॉट किया था, यहाँ पे डिसीजन लिया था कि हम नहीं अटेंड करेंगे। अब इरविन ने कहा गांधी जी को टू अटेंड द सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस दैट वुड बी हेल्ड इन लंडन। तो ये 2 प्रोविजंस इरविन ने रखी, गांधी जी की सिर्फ एक ही प्रोविजन थी टू रिलीज द पॉलिटिकल प्रिजनर्स। मैंने आपको बताया पंडित नेहरू, अब्दुल गफर खान, नियर अबाउट 1 लाख पीपल वर इन जेल, ये क्यों जेलों में बंद थे, क्योंकि उन्होंने ब्रिटिश रूल्स को तोड़ा था। तो अब गांधी जी ने लॉर्ड इरविन को कहा टू रिलीज द पॉलिटिकल प्रिजनर्स, दोनों में एक पैक्ट साइन हुआ गांधी जी एंड लॉर्ड इरविन में, जिसे हम कहते हैं गांधी इरविन पैक्ट, एंड इट वॉज साइंड ऑन 5th मार्च 1931। तो दिस पैक्ट हैड फॉलोइंग प्रोविजंस, गांधी जी आस्क्ड इरविन टू रिलीज द पॉलिटिकल प्रिजनर्स, इरविन आस्क्ड गांधी जी टू कॉल बैक सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। फिर आप सेकेंड पॉइंट, थर्ड पॉइंट में बता दोगे, इरविन आस्क्ड गांधी जी टू अटेंड द सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस दैट वुड बी हेल्ड इन लंडन। अब गांधी जी ने इरविन की दोनों डिमांड्स पूरी की, गांधी जी कॉल्ड बैक सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट एंड वेंट टू लंडन टू अटेंड द सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, चले गए। एंड ही गॉट डिसअपॉइंटेड देयर बिकॉज इरविन रिफ्यूज्ड टू रिलीज द पॉलिटिकल प्रिजनर्स। अब गांधी जी ने इरविन की दोनों बातें पूरी की, उन्होंने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट वापस ली, वेंट टू लंडन टू अटेंड द सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, वहां पे जाके बहुत डिसअपॉइंट हो गए व्हेन इरविन रिफ्यूज्ड टू रिलीज द पॉलिटिकल प्रिजनर्स। वहां पे गांधी जी और बी आर अम्बेडकर में झगड़ा भी हुआ था, वी विल डू लेटर ऑन, इसको भी मैं करा दूंगी तो मिक्स्ड हो जाएगा। वहां पे लॉर्ड महात्मा गांधी एंड बी आर अम्बेडकर में उस राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में झगड़ा भी हुआ था, एंड लॉर्ड इरविन बी आर अम्बेडकर की साइड थे।
तो इसको हम बाद में करते हैं। तो गांधी जी ने इरविन को जो कहा था कि रिलीज द पॉलिटिकल प्रिजनर्स, इरविन रिफ्यूज्ड। गांधी जी गॉट डिसअपॉइंटेड, ही केम बैक इंडिया एंड ही सॉ स्टिल पंडित नेहरू, अब्दुल गफर खान, 1 लाख पीपल इन जेल। तो उनको बहुत दुख हुआ, अभी भी लोग जेलों में थे, किसी को रिलीज नहीं किया गया था। तो गांधी जी डिसाइडेड टू रीलॉन्च, अब उन्होंने दोबारा रीलॉन्च सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की, 1932 में इस मूवमेंट को रीलॉन्च किया। ही रीलॉन्च्ड दिस मूवमेंट इन 1932, 31 में वापस लेके, 31 में वापस ली थी, लंदन गए थे, इंडिया आए, 32 में जब आ गए तो उन्होंने इस मूवमेंट को रीलॉन्च किया। ही डिसाइडेड टू रीलॉन्च, रीलॉन्च मीन्स दोबारा लॉन्च की सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। बट दिस टाइम पीपल लॉस्ट देयर फेथ इन दिस मूवमेंट, अब लोगों का फेथ नहीं था, क्योंकि जब गांधी जी ने इस मूवमेंट को कॉल बैक किया था ना लॉर्ड इरविन के कहने पे, तो बहुत से लोगों की डिमांड्स इस मूवमेंट के साथ जुड़ी हुई थी, जिन्होंने इस मूवमेंट में पार्ट लिया था कि गांधी जी उनकी डिमांड्स पूरी कराएंगे, हम इसको बाद में पढ़ेंगे। उन लोगों के साथ गांधी जी ने बिल्कुल कंसल्ट नहीं किया था और इस मूवमेंट को वापस लिया था और लंदन चले गए थे, वापस आके रीलॉन्च की इन 1932। बट दिस टाइम पीपल लॉस्ट देयर फेथ एंड दे डिडंट जॉइन दिस मूवमेंट, उन्होंने इतना बढ़ चढ़ के इस मूवमेंट में सेकेंड टाइम पार्ट ही नहीं लिया, क्योंकि लोगों का फेथ नहीं रहा था। एंड दिस मोमेंट वॉज टोटली फेल्ड इन 1934। तो सिविल डिसोबीडियंस मोमेंट टोटली जो कहते हैं ना फेल हो गई, दैट वॉज इन 1934 में ये मोमेंट फेल हो गई। अब अगर मैं यहाँ पे आपसे पूछूं नॉन कॉपरेशन एंड सिविल डिस में फर्क क्या है, पहले तो मीनिंग में ही फर्क है। उधर कहा गया नॉट टू कॉपरेट ब्रिटिश, इधर कहा गया डिसओबे ब्रिटिश, उधर स्वराज मांगा, इधर पूर्ण स्वराज था उनका एम। फिर कहेंगे वो मूवमेंट में मुस्लिम्स जो थे वो पार्टिसिपेंट्स थे, एक्टिव पार्टिसिपेंट्स थे, इधर मुस्लिम्स नहीं थे। फिर हम कहेंगे कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट एक ही बार लॉन्च हुई थी, ठीक है, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट 2 बार लॉन्च हुई। तो ये फर्क है ना, ये 2 बार लॉन्च हुई, फर्स्ट टाइम जब लॉन्च की तो लंदन जाते वक्त वापस ली, लंदन से वापस आके रीलॉन्च की बिकॉज गांधी जी की डिमांड पूरी नहीं हुई थी, तो ही हैड टू रीलॉन्च दिस मूवमेंट। बट लोगों ने, जो लोग पहले एक्टिव पार्टिसिपेंट्स थे, वी विल रीड अबाउट देम आल्सो, उन्होंने इस मूवमेंट को दोबारा ज्वाइन नहीं किया क्योंकि उनका फेथ नहीं रहा था। दे डिडंट ज्वाइन दिस मूवमेंट एंड दिस मूवमेंट वॉज टोटली फेल्ड इन 1934। अगर आपको पेपर में राइट नोट ऑन सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट आता है तो आपको इसको सारा कवर करना पड़ेगा, शॉर्ट में कन्वर्ट करके कॉल बैक तक लेके आना पड़ेगा, एंड 2 टाइम्स तक कि 2 टाइम्स ये मूवमेंट लॉन्च हुई, उसमें गांधी अरविंद फैक्ट आप शॉर्ट में कर सकते हो। तो इस मूवमेंट का एंड यहाँ पे आके होना है कि 1934 में ये मूवमेंट टोटली फेल हो गई। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक आ रहा है ना, हाउ पीपल ज्वाइंट, किस किस ने, कैसे कैसे ग्रुप के लोगों ने इस मूवमेंट को ज्वाइन किया और क्यों किया, क्या थी उनकी डिमांड्स, अब ये वाला हमारा नेक्स्ट टॉपिक है। तो अभी इतना आज आपने किया, लाहौर सेशन, देन लेटर दैट वाज रिटन बाय गांधी जी टू लॉर्ड इरविन, 11 डिमांड्स, फिर अल्टीमेटम 11 मार्च तक का, फिर 12 मार्च को, क्योंकि पूरी नहीं हुई डिमांड्स, तो 12 मार्च को कौन सी मूवमेंट स्टार्ट हुई, सिविल डिस, कितने वॉलंटियर्स थे, कौन वुमेन मेंबर थी, कहाँ से कहाँ जाना था, कितना डिस्टेंस, कब पहुंचे, ठीक, फिर कितने मेंबर्स हो गए जब पहुंचे तो 2 लाख, और वहां पे जाके कौन सा लॉ तोड़ा, सॉल्ट लॉ। हम ये भी करेंगे वाई गांधी जी सिलेक्टेड सॉल्ट, क्यों सॉल्ट ही सिलेक्ट किया, और फिर क्यों लोगों को रेस्ट किया ब्रिटिश ने, कौन कौन जेल में थे, तो कौन सा पैक्ट साइन हुआ बिटवीन महात्मा गांधी एंड लॉर्ड इरविन, कौन सी डेट को हुआ, क्या प्रोविजंस थी। तो इस वे से आपने सारा टॉपिक प्रिपेयर करना है, जितना आज आपने किया, प्लीज स्टूडेंट्स रीड ऑल।